हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए आप लोगों को मोनो टू मोनो लीड बनाना सिखाते हैं। देखिए कैसे तार को काटा जाता है और छिला जाता है, पेस्टिंग कैसे होता है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। देखिए सोल्डिंग और पेस्टिंग कैसे करते हैं। देखिए आपको कैसे सोल्डिंग कैसे करते हैं देख लीजिए दोस्तों। इजी से एकदम। तो बहुत लोग कहते हैं सोल्डिंग नहीं पकड़ता, देखिए आराम से पकड़ेगा सोल्डिंग।
देखिए दोस्तों, हमारा मोनो टू मोनो लीड तैयार हो गया बन के। आप लोग भी बना सकते हैं।